हेलो, नमस्ते दोस्तों। मेरा नाम डॉक्टर अमन दास हेल्थ केयर चैनल में आपका स्वागत है। तो आज मैं ये बताऊंगा खांसी किन किन कारणों से होती है, खांसी का ट्रीटमेंट क्या है, किन किन वजह से खांसी उत्पन्न होती है। तो वीडियो के अंत तक बने रहे। तो खांसी कफ, गले और लंग्स के इन्फेक्शन के कारण उत्पन्न होती है। यह अपने आप से कोई डाइजेस्ट ना होकर दूसरी डाइजेस्ट का सिस्टम है। इसका केसेस जैसे गला खराब होना, टॉन्सिल, सर्दी, जुकाम, एलर्जी, दमा, क्षय रोग, ये सब इनके केसेस हैं। उनके बाद खांसी आमतौर 3 प्रकार के होते हैं: सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी, काली खांसी। काली खांसी वो है जो दौरे के रूप में आने वाली खांसी। सूखी खांसी गर्म वस्तुओं को काफ़ी अधिक यूज तथा असावधानी के कारण लंग्स में कफ उत्पन्न होकर सूख जाता है। उसके बाद इस प्रकार की खांसी में सिम्टम की नहीं आता है, अथवा बहुत खांसने पर थोड़ा सा म्यूकस बाहर निकलता है। इस पे पेशेंट की चेस्ट में कंजेक्शन होती है। इसमें लंग्स के दोनों स्तर कहीं ना कहीं चिपक जाते हैं तथा साथ ही हेड चेक रहता है। इसी प्रकार की कफ में साए साए की आवाज़ सुनाई देती है। इसमें खांसी बार बार उठती है। खांसी के वक्त काफ़ी दर्द होता है। ऐसे ही बलगम वाली खांसी होती है। इस प्रकार की खांसी में सिम्टम आराम से और अधिक मात्रा में बाहर निकलता है। आमतौर पर 1-2 दिन ड्राई कफ रहने के बाद की मुकोम माइक्रोवेन में सेंसिटिविटी हो जाती है, जिसमें मुकोस ज़्यादा निकलता है। इसी तरह काली खांसी एक इन्फेक्शियस डाइजेस्ट है। यह है जिनके खांसते वक्त कफ आता है तथा सांस लेते वक्त हुक की आवाज़ सुनाई देती है। कफ के वास्तविक कारणों का पता लगाकर ही ट्रीटमेंट शुरू करना चाहिए। हल्का गर्म पानी पीना चाहिए। पेशेंट को बेड रेस्ट कराना चाहिए। पेशेंट को स्मोकिंग तथा एल्कोहल नहीं करनी चाहिए। स्पाइसी तथा फ्राइड फूड नहीं खाना चाहिए। इसका ट्रीटमेंट क्या है? अगर सूखी खांसी हो तो कुछ गिरलेंटस कफ सिरप खाना खाने के बाद 1 मुन्ना सुबह दोपहर शाम पीनी चाहिए बिना पानी के। अगर बलगम वाली खांसी हो तो गिरलेंटस BM सिरप 1 मुन्ना सुबह दोपहर शाम बिना पानी के पीनी चाहिए। अगर काली खांसी हो तो चेस्टन प्लस सिरप 1 मुन्ना सुबह दोपहर शाम पीनी चाहिए खाना खाने के बाद। उसके बाद एमोक्सिसिलिन 500 कैप्सूल 5 दिन सुबह शाम खानी चाहिए। उनके बाद अगर सर्दी जुकाम, माथा दर्द, यहाँ दर्द हो तो सोल्विन कोल्ड टैबलेट सुबह शाम 5 दिन तक खाना चाहिए। अगर इन सब दवाइयों से रोकथाम ना हो तो मोनोसेफ 1 ग्राम इंजेक्शन, जिसका कंपोजिशन सेप्ट्रेक्सन है, वो सीरा मार्ग द्वारा सुबह शाम लगानी चाहिए। अगर इन सब से भी रोकथाम ना हो तो अपनी चेकअप जरूर कराएं, जैसे कि ब्लड शुगर, HIV टेस्ट, एक्सरे, HB% WC या ESR, ये सब चेक करवाएं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा।